दो, आम काट दो, स्लाइस द मैंगो, स्लाइस द मैंगो, ऑलराइट। घुमा फिरा कर बात करना, बीट अराउंड द बुश, घुमा फिरा कर बात करने को क्या कहते हैं, बीट अराउंड द बुश। बिजनेस में मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है, बिजनेस इज नॉट माय कप ऑफ टी, मेरा पैर मुड़ गया है, I have sprained my leg. Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. Thank you for being here. I hope you are doing well. So, guys, in this session, in this class, we learn lots of word meaning. You know, word meaning is very important in our daily life. In fact, in our school time, in our college, word meaning is very useful for vocabulary, for become a good speaker. So everyone please focus and learn a small word meaning, starting a small word meaning, then you in one day you learn 10 word meaning daily, then you learn many word meaning, because word meaning is very useful for become a good speaker. So here we word meaning, so please focus. Today's session is gonna very interested, wonderful, amazing session, useful for us, because in this session we are going to conduct a very special and tremendous actually chapter. This is word meaning. Many people, they are saying that they are face problem actually to use, to add, to apply in their speech, in their lecture properly word meaning. They don't know actually exactly how they can use, how they can apply, where, when they should use proper word meaning. This is the very great and challenging and learning issues. In this session we are going to crystal clear each and every activity actually, how can you make, how you can beautify your speech, how you can use very easily, simply, word meaning, vocabulary in your speech, in your lecture, anywhere in your go. So that's why this session is very useful. Ki many time actually we face problem, we are not getting proper word meaning, we are not getting exact and suitable, comfortable actually word meaning, how we can use in our lecture. So lots of word meaning actually we are going to learn in this session. Now I welcome with a great warm, I truly welcome everybody who are excited exactly, who are enthusiastic to learn, who want to develop himself, who want to improve themselves actually in this session. I welcome you everybody who are ready, who are excited, who are enthusiastic to come here. Now I'm gonna ask you, now I'm gonna start this session. So you have to learn guys, you have to focus, you have to concentrate, you have to write na care here 100%, definitely I have surety 100% you are going to learn lots of things, lots of idea, lots of word meaning, vocabulary, how you can use, how you can use. So dosto aaj ke session mein hum kya karenge, word meaning seekhne ja rahe hain, aur sabse bada kaam yahi hota hai ki word meaning ko aap kaise apne sentence mein use karoge. बहुत बार ऐसा होता है वर्ड मीनिंग को हम याद कर लेते हैं, मगअप कर लेते हैं, मिमिक कर लेते हैं, राइट क्रेम कर लेते हैं, रट डालते हैं, लेकिन उसको कैसे यूज करना है, क्योंकि एक एक वर्ड मीनिंग कई कई तरीके से क्या की जाती है, यूज की जाती है. तो इस बात को हमें समझना है, वैल्यू देना है कि वर्ड मीनिंग का महत्व बहुत ज्यादा है हमारी स्पीच में, हमारे इंग्लिश में, या दुनिया की किसी भी आप जुबान सीख रहे हो, लैंग्वेज सीख रहे हो, तो वर्ड मीनिंग एक अच्छा रोल क्या करती है, अदा करती है, जो आपकी बेस है, जो आपकी पिलर है, हर एक जगह वर्ड मीनिंग आपकी आपको जरूरत पड़ेगी अगर आप सेंटेंस बना रहे हो. आपके पास लाख ग्रामर है, आपके पास लाख सेंटेंसेस है, आपके पास लाख आइडिया है, लेकिन अगर आपके पास प्रॉपर वर्ड मीनिंग नहीं है कि कौन सी वर्ड मीनिंग किस जगह कब और कैसे यूज करना है, अगर एक आइडिया आपके पास इसकी प्रैक्टिस वेल नहीं है, तो आप बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे हो, नहीं कर पाओगे, आपको बहुत सारी दिक्कत होने वाली है आगे जाके. तो आज के सेशन में हम बहुत सारी वर्ड मीनिंग सीखने जा रहे हैं, और आप लोगों का क्या करते हैं, स्वागत करते हैं, वेलकम करते हैं, आइए हम सीखते हैं वर्ड मीनिंग वन बाय वन. यू हैव टू आस्क क्वेश्चन, राइट. मंतसा यास, घुमा फिरा कर बात करना. दोस्तों पहली वर्ड मीनिंग है हमारी घुमा फिरा कर बात करना, बीट अराउंड द बुश, घुमा फिरा कर बात करने को क्या कहते हैं, बीट अराउंड द बुश. अगर आपके नहीं पता है तो एग्जैक्ट तरीके से आप अपनी बात दूसरे तक पहुंचा नहीं सकते. मंदसा, आई वॉन्ट टू नो, यू हैव टू पुट, यू हैव टू क्रिएट वन सेंटेंस घुमा फिरा कर. मैं कभी घुमा फिरा कर बात नहीं करता. I never beat around the bush. I never beat around the, तुम हमेशा घुमा फिरा कर बात करते हो. You always beat around the bush. हाँ, तुम्हें घुमा फिरा कर बात नहीं करनी चाहिए. You should not beat around the bush. तुम्हें घुमा फिरा कर बात नहीं करनी. हाँ, दूसरा सेंटेंस हमारा क्या, दूसरी वर्ड मीनिंग बड़ी शानदार और बहुत ही इफेक्टिव है जो हम यूज करने जा रहे हैं. आपको बताना है कि पॉलिटिक्स में मेरी दिलचस्पी नहीं है. पॉलिटिक्स इज नॉट माय कप ऑफ टी. जी, तो दिलचस्पी नहीं है तो हम कैसे बना सकते हैं, पॉलिटिक्स इज नॉट माय कप ऑफ टी. और दूसरे तरीके से हम कैसे बना सकते हैं, आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन पॉलिटिक्स.
जी बिजनेस में मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है. बिजनेस इज नॉट माय कप ऑफ टी. कबाब जी. दूसरों से झगड़ा करना मेरा कोई दिल मेरी कोई दिलचस्पी नहीं. फाइटिंग अदर्स इज नॉट माय कप ऑफ टी. बोलिए फाइटिंग. हाँ कप ऑफ टी. अवकाश से बाहर. आउट ऑफ माय लीग. मेरी अवकाश से बाहर. लंबरगिनी कार खरीदना आपकी अवकाश से बाहर है. परचेजिंग डायरेक्टली. हाँ ये परचेजिंग लंबरगिनी कार इज आउट ऑफ योर लीग. इज आउट ऑफ योर लीग. कार को खरीदना या उस बाइक को खरीदना आपकी अवकाश से बाहर है. इज आउट ऑफ लीग. इज आउट ऑफ योर. फायदा होना. फायदा होने की अंग्रेजी क्या होती है. इनफैचुएटेड. इनफैचुएटेड मतलब क्या होता है. किसी को बहुत मानना, किसी पे क्या होना, बहुत ज्यादा चाहना. तो मैं कहूँ क्या, मैं तुम पर फिदा हूँ, क्या हो जाएगा. आई एम इनफैचुएटेड ऑन यू. आई एम इनफैचुएटेड ऑन जी. मैं क्या हूँ, मैं उस जॉब पे फिदा हूँ. ऑन दैट जॉब. तो इनफैचुएटेड का मतलब क्या होता है. फोन काट दो. डिस्कनेक्ट द फोन. फोन काट दो. आम काट दो. स्लाइस द मैंगो. ऑलराइट. मेरा पैर मुड़ गया है. I have sprained my leg. मेरा पैर क्या है, मुड़ गया. दूध फट गया है. The milk has turned into sour. दूध क्या है, फट गया है. तुम्हारा बाल पक गया है. Your hair has turned gray. तुम्हारा क्या से बचना, बुरी नजर से बचना. Watch out the evil eye. तुम्हें बुरी नजर से बचना चाहिए. You should watch out the evil eye. ठीक है, तुम्हें बुरी नजर से बचना चाहिए. जी बुरी नजर लगना. क्या हो जाएगा. कैच द इविल. तुम्हारी दुकान को बुरी नजर लग गई है. हाँ योर शॉप कॉट द इविल आई. कॉट द इविल. कॉट द इविल आई. तुम्हारी शॉप को क्या बुरी नजर लग जाएगी. ताबीज को अंग्रेजी में क्या कहते हैं. एमुलेट. ताबीज को क्या कहते हैं. एमुलेट. जी बचना. व्हाट ऑफ द इविल आई. ऑलराइट. एनीबॉडी. Okay, sit down. Very good. All right. Next.